हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे हेल्थ मेडिसिन चैनल में। आज मैं आपको बताना जा रहा हूँ खांसी से तुरंत राहत पाने का दवा। खांसी से हमारी तकलीफें बढ़ जाती हैं और यदि यह अधिक समय तक रहती हैं तो टीबी का रूप ले सकती है। इसलिए दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दूँ, यदि खांसी अधिक दिनों तक आती है तो उसकी दवा हमें तुरंत लेनी चाहिए। जैसा कि दोस्तों, आप सभी लोगों को खांसी आता है तो आप डॉक्टर से या मेडिसिन की शॉप से कुछ दवा ले लेते हैं जिससे आपको आराम भी मिलता है, लेकिन दोस्तों आपको तब भी थोड़ा बहुत खांसी आता ही रहता है। इसके लिए दोस्तों आपको हम ये 4 दवाएं बताते हैं जिससे आपको खांसी से तुरंत राहत मिल जाएगी। दोस्तों, ये चारों दवाओं आप देख भी रहे हैं वीडियो पे। एलमाक्स है, लीकोप है, टेरिफाइलिन है, ओनाकॉर्टिन है। दोस्तों, आप लोग डॉक्टर के पास और मेडिसिन वाले के पास जाते हैं, वो आपको खांसी का सिरप देता है, कोरेस देता है, एम्ब्रोडिलियस देता है, एम्ब्रोलाइटियस देता है। आप कई ऐसे सिरप लेते हैं जिससे आप पीते रहते हैं, लेकिन आपको तब भी पूरी तरह से आराम नहीं हो पाता है। इसलिए दोस्तों, हम आपको ये 4 मेडिसिन बता रहे हैं जिसको आप 3 डेज, ओनली 3 डेज, 3D सुबह और शाम, आपको एक गोली इसमें से, एक गोली इसमें से, एक गोली इसमें से, एक गोली इसमें से सुबह शाम खानी होती है। आप केवल मात्र 2-2 टैबलेट आप ले लीजिए इसमें से, सभी में से। ओनाकॉर्टिन है, इसका 60 पेडिफ्लोर डिस्पोजेबल टैबलेट है, ये स्वयं घुल जाता है इस। और ये टेरिफाइलिन टैबलेट है, ये आप ही देख रहे हैं। और ये लीकोप है, इसमें लियोसिट्रोजिन मिला हुआ है। एक टैबलेट ऑफ टेरिफाइलिन का इटोफाइलिन और थियोफाइलिन स्टार्ट होता है, जो आपको बलगम और हकर टाइप का आता है, उसके लिए ये आपको सबसे बेस्ट काम करता है। एमॉक्सिसिलिन ये एंटीबायोटिक का काम करता है और ये लियोसिट्रोजिन एंटी एलर्जिकल टैबलेट है। आपको इस चारों दवाओं में से एक एक गोली मात्र सुबह और शाम खाना होता है और आपकी खांसी तुरंत गायब हो जाती है। दोस्तों, आप 3 दिन तक इस दवा को लेंगे, आपको तुरंत राहत मिल जाएगी। हम आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो, यह मेडिसिन समझ में आ गई होगी। यह मेडिसिन आप किसी भी मेडिसिन शॉप पर जाकर ले सकते हैं। ये सभी मेडिसिन आप किसी भी मेडिसिन वाले पे आप जाएंगे, आपको तुरंत मिल जाएगा। हमारा चैनल देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।